أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت آیت اللہ العظمیٰ جوادی عاملی حفظہ اللہ کی تفسیر تسنیم کا سلسلہ جاری ہے. سورہ مبارک الحمد کی چوتھی آیت مالک یوم الدین، وہ خدا جو یوم الدین کا مالک ہے، قیامت کا مالک ہے. خدا قیامت کا مالک ہے، اور یہ قیامت کی یاد انسان کے تہذیب نفس اور تزکیے روح کا بہترین وسیلہ ہے. اور تہذیب نفس بھی خوف اور رجا کے درمیان چلنے سے حاصل ہوتی ہے، اور اس خوف اور رجا کے درمیان چلنے کے لیے خدا کی عبادت بہترین وسیلہ ہے. اس کے لیے ہم خدا کی عبادت کیا کرتے ہیں. عبادت گزاروں کی تین قسمیں روایت میں بیان کی جا رہی ہے. پہلا عبادت گزار کی وہ قسم، پہلی قسم وہ جو جنت کے شوق میں خدا کی عبادت کرتے ہیں. عبادت گزاروں کی دوسری قسم وہ کہ جو جہنم کے خوف سے خدا کی عبادت کیا کرتے ہیں. اور تیسری قسم یعنی وہ عبادت گزار جو آزاد ہے، آزادانہ خدا کی عبادت کرتے، نہ جنت کے شوق میں نہ جہنم کے خوف سے خدا کی عبادت کرتے ہیں. وہ نہ جنت کے شوقی ہے، وہ نہ جنت کے قیدی ہے، نہ جہنم کے قیدی ہے. وہ آزاد عبادت الاحرار ہے، وہ آزادانہ خدا کی عبادت کرتے ہیں، خدا کے عاشق ہے، عشق خدا میں خدا کی عبادت کیا کرتے ہیں. سورہ انعام کی آیات 14 نمبر 15 نمبر کی آیات، قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم قل عفوا عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ان آیات میں سب سے پہلے آزاد عبادت گزار، آزاد بندوں کی عبادت کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ جو عبادت گزار ہے وہ نہ جنت کے شوق میں اور نہ جہنم کے خوف سے عبادت کیا کرتے ہیں. وہ جو عبادت گزار آزاد عبادت گزار ہے، وہ خدا کی عبادت کر رہے. کیوں؟ کیونکہ خدا زمین اور آسمان کا خالق ہے، بنانے والا ہے، فاطر السماوات والارض ہے، اس لیے خدا کی عبادت کر رہے ہیں. نہ اس لیے کہ خدا نے انہیں نعمتیں دی ہیں اور اس نعمتوں کی لالچ میں خدا کی عبادت کرے، اور نہ ہی ان کے اندر یہ خوف ہے کہ اگر وہ کسی گناہ کے مرتکب ہوں گے، کسی غلط کام کے مرتکب ہوں گے، تو وہ عذاب الہی کے اقدار بنیں گے. اس عذاب کے ڈر سے خدا کی عبادت کرے. نہیں، وہ نہ جنت کے شوق نہ جہنم کے خوف سے خدا کی عبادت کیا کرتے ہیں، اور یہ ان کی عبادت آزاد اور حر بندوں کی عبادت ہے جو ولایت اللہ کی سرپرستی میں ہے. دوسرا گروہ جو خدا کو یطعم ولا یطعم کے عنوان سے پکارتے ہیں، اور اس جیسے کہ خدا مختلف انعامات اور اطعامات سے انہیں نواز رہا ہے، وہ ان جنت کی لالچ میں، جنت کی نعمتوں کی لالچ میں خدا کی عبادت کیا کرتے ہیں. اور تیسرا گروہ کہ جن کو قرآن کریم، جن کی عبادت کو قرآن کریم غلاموں کی عبادت سے یاد کر رہا ہے، کہ وہ عبادت اس لیے کر رہے کہ ان کو ڈر ہے، خوف ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم گناہگاروں میں شامل ہو جائے، اور گناہگاروں میں شامل ہونے کے بعد عذاب الہی کے مستحق بن جائے، عقاب الہی کے مستحق بن جائے. قل انی اخاف ان عصیت عذاب یوم عظیم، وہ عذاب الہی کے ڈر سے، خوف خدا سے، اس وجہ سے عبادت کیا کرتے ہیں. لہذا دینی تعلیمات کے مطابق ہمیشہ خوف و رجا کے درمیان، خوف و رجا برابر برابر انسان کے اندر ہونا چاہیے. جس طرح کہ خداوند متعال کے اسماء الحسنیٰ میں سے بعض اسماء جیسے خدا کا رب العالمین ہونا، الرحمن ہونا، الرحیم ہونا انسان کے اندر شوق ایجاد کرتا ہے، اسی طرح خدا کا مالک یوم الدین ہونا انسان کے اندر، یوم الدین قیامت کے حوالے سے انسان اپنے عاقبت کے حوالے سے ڈرے، اس حوالے سے انسان کے اندر خوف ایجاد کرتے. تو یہ انسان ہمیشہ اگر خوف و رجا کے درمیان چلے تو ہمیشہ صراط مستقیم پر گامزن رہے گا، ورنہ یا
इस साइड से दूसरी साइड से गुमराह हो जाएगा। लिहाजा अगर वो सिराते मुस्तकीम पर चलना चाह रहा है उसे हमेशा खौफ और रजा के दरमियान रहना पड़ेगा। अगला पॉइंट इस आयत के हवाले से बयान किया जा रहा है वो ये कि मालिकियत के भी अकसाम हुआ करती, मालिकियत की तीन किस्में हुआ करती। सबसे पहले किस्म एतबारी मालिकियत, फर्जी मालिकियत, मजाजी मालिकियत, जिसे इंसान कहीं किसी कॉन्ट्रैक्ट के जरिए किसी चीज का मालिक बन जाए। मिसाल के तौर पर किसी कॉन्ट्रैक्ट के जरिए मैं इस घर का मालिक बन जाऊँ, कॉन्ट्रैक्ट के जरिए मैं इस कुरान मस्जिद का मालिक बन जाऊँ, कॉन्ट्रैक्ट के जरिए मैं इस अपने लिबास का मालिक बन जाऊँ, और इसी मालिकियत को मैं कॉन्ट्रैक्ट के जरिए किसी और तक मुंतकिल कर सकता हूँ, इसी लिबास को मैं बेचकर किसी और तक इसकी मालिकियत मुंतकिल कर सकता हूँ, इस घर को बेचकर इसकी मालिकियत किसी और तक मुंतकिल कर सकता हूँ। तो ये है फर्जी मालिकियत जो कॉन्ट्रैक्ट के जरिए हुआ करती है, और कॉन्ट्रैक्ट के जरिए इसकी मालिकियत मुंतकिल हुआ करती है, बारहा इसके मालिक तब्दील हुआ करते हैं, ये है फर्जी मालिकियत। दूसरी किस्म है मालिकियत की हकीकी मालिकियत, जिसमें वो शख्स हकीकी मालिक बनता है। मिसाल के तौर पर इंसान अपने हाथ पैर आज़ा और जवारे का मालिक है, इंसान आंख से देख रहा है, अपनी मर्जी से कान से सुन रहा है, जबान से चख रहा है, नाक से सूंघ रहा है, तमाम चीजें इंसान के हाथ में, इंसान के अख्तियार में, इंसान ही का मालिक है। लेकिन यह हकीकी मालिकियत महदूद मालिकियत, अपने हाथ, अपने पैर, अपने आंख, अपने कान, अपना अपनी नाक, इस हद तक होते दूसरों की मालिकियत, दूसरों की जबान, दूसरों की आंख, दूसरे कान उनका मालिक नहीं है, उनको इस्तेमाल नहीं कर सकता। इंसान अपने आंख और कान और आज़ा और जवार का मालिक है और हकीकी मालिक है, और क्योंकि खुद इंसान महदूद है लिहाजा इंसान की इस हवाले से मालिकियत भी महदूद है, क्योंकि इंसान का वजूद महदूद है, लिहाजा इंसान की मालिक अगर हकीकी मालिकियत है लेकिन फिर भी महदूद मालिकियत है। तीसरी किस्म मालिकी वो मालिकियत जो सबसे मालिक इन दोनों किस्मों से बालातर है, बेहतर मालिक है, वो है हकीकी मालिक भी है और लामहदूद और अनलिमिटेड मालिकियत, वो है खुदा मुताल की मालिकियत, की खुदा मुताल तमाम आलमियों पर मालिक है, तमाम आलमीन का मालिक है। वो क्यों? वो जिसने इस कायनात को खल किया है, न सिर्फ खल किया बल्कि लम्हा ब लम्हा नेमत वजूद नवाज रहा है, इसके वजूद से नवाज रहा है इंसानों को, रिस्क के वजूद न सिर्फ इंसानों को बल्कि पूरी कायनात को रिस्क के वजूद अता कर रहा है। लिहाजा कायनात की हर चीज अपने वजूद में खुदा मोहताज है, वजूद में बल्कि बका में खुदा के मोहताज है, रिस्क वजूद अता करता, वो चीज कायम रहेगी, वो चीज दायम रहेगी। लिहाजा हर चीज अपने वजूद में खुदा के मोहताज है, खुदा हर चीज को पाल रहा है, खुदा ही चीज का मालिक है, और हर चीज का कयाम, हर चीज का मालूल होना, हर का होना खुदा के वजूद देने पर कायम है। कुरान में जब खुदा और इंसान के रابطे को बयान किया जा रहा होता है तो रابطे को बयान करते हुए खुदावंद इंसान की खुदावंद मुताल अपनी महदूद मालिकियत को यूं बयान फरमा रहा है कि खुदावंद मुताल ने जो तुम्हें माल अता किए हैं उन माल को खुदा के राह में ही खर्च करो। वअन्फिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह, उन चीजों में इन्फाक करो, खुदा के राह में खर्च करो। या सूरह नूर की आयत, वातुहुम मिन माल्लाही आताकुम, उन माल को खुदावंद मुताल ने तुम्हें अता किया है उस माल को बारगाह इलाही में अल्लाह ही के राह में खर्च करो। तो ये तमाम तरीके जो खुदा की अदा करता है, इस आयत में जो वर्ड इस्तेमाल किया जा रहा है माल अल्लाह इस्तेमाल किया जा रहा है, ये माल हमारा माल नहीं है, खुदा का दिया हुआ माल है, माल अल्लाह, खुदा ने हमें ये माल अता किया है, ये माल खुदा का है, और फिर खुदा वंद मुताल हुक्म कर रहा है कि इसी माल को जो मैंने तुम्हें अमानत के तौर पर दिया है इस अल्लाह ही के राह में खर्च करो, और फिर इसके बदले हमें इनाम भी इनाम से भी नवाज रहा है खुदा वंद मुताल। ये खुदा का कितना बड़ा लुत्फ करम है कि खुदा हमें पहले माल दे रहा है और फिर जब इस माल को जो खुदा ही का माल है खुदा के राह में खर्च करते तो उसके बदले हमें इनामात से भी नवाजता है, कितना बड़ा खुदा का लुत्फ करम है ये। मौला अमीरुल मोमिनीन हिकमत 404 नहजुल बलागा के इस जुमले के दिल में ये बयान फरमाते हैं, ला हौला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इस जुमले के ज़ेल में ये बयान फरमाते हैं कि खुदा हकीकी मालिक है और खुदा ही ने हमें एतबारी मालिकियत अदा की है, ये खुदा की एतबारी मालिकियत अमानत है। ये तमाम तर चीज़ें हाथ पैर आंख कान, ये जो खुदावंद मुताल ने हमें अता की है ये खुदा की अमानत है,
ये हमारे पास आनत के तौर पे कि हम इन्हें खुदा ही के दिए हुए राह में इस्तेमाल करें, अपनी मर्जी भी नहीं चल सकती इनको इस्तेमाल करने में। कल को कयामत के दिन यही हमारे खिलाफ गवाही देंगे, हाथों पैर, हमारे ही हाथों पैर हमारे खिलाफ गवाही देंगे। लिहाजा ये खुदा की दी हुई अमानत है, हमने इनको इस्तेमाल करना, ये अवजार और टूल और वसीला है, इन्हें खुदा के दिए हुए काम के लिए खुदा के दिए हुए राह में ही इस्तेमाल करना है। क्यों? क्योंकि खुदा ही हकीकी मालिक है। जब हमें मालिक ठहरा रहा है, हमें मालिक मालिकियत दे रहा है, तो जब तक हम इन चीज़ों के मालिक रहेंगे तब तक हम मुकल्लफ रहेंगे, इन चीज़ों के हवाले से हम मुकल्लफ है, हम इन चीज़ों के हवाले से जिम्मेदार है कि इन्हें खुदा ही के राह में इस्तेमाल करें। और उसके अलावा हमारा इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं रहेगा। इसके अलावा अगला पॉइंट आयत के फरमाते हैं वो ये कि कुरान करीम की अनेक आयत में कायनात के मिल्क और मुल्क को खुदा की तरफ निकाल दिया जा रहा है। सूरह बकरा की 7वीं नंबर की आयत, अलम तअलम अन्नल्लाह लहू मुल्क समावात वल अर्ध वमा मिन दूनिल्लाह मिन वलिय्यिन वला नसीर। और इसी तरह सूरह इन्फितार की आयत आयत नंबर 17 से लेकर 19 19 की आयत तक, وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ। खुद जमीन आसमान हुकूमत और सल्तनत के बारे में किया जा रहा है कि कयामत के लामहदूद मिल्क और मुल्क खुदा के लिए साबित है। और कयामत की तरह कर रहा है कुरान मजीद कि उस दिन कोई भी न कोई अपने कामों का मालिक अपने काम का मालिक हो सकता है, न ही दूसरों के काम पर तसल्लुत कर सकता है, उन पर नफूज कर सकता है। नहीं, ना अपना मालिक अपने कामों का मालिक, ना दूसरों के काम का मालिक, बल्कि तमाम उमूर और कामों का वाहिद मालिक ज़ात खुदा ने मुताल होगी। लिहाजा चाहे क़यामत के दिन हो या कोई और दिन, मिल्क और मुल्क खुदा ही से मखसूस है। और ये चीज़ अगर आज हम पर जाहिर और अयान ना हो, क़यामत के दिन जो ज़ुहूर हक़ का दिन है, हर एक पर, चाहे वो मोमिन हो चाहे काफिर हो, हर एक पर ये चीज़ जाहिर हो जाएगी। यौमुल हक, वो दिन यौमुल हक है, उस दिन हक हर एक पर जाहिर और आयाम हो जाएगा। लेकिन कभी इंसान ओवर कॉन्फिडेंस होने की वजह से बाज़ औक़ात ये होता है कि किसी का शुक्रिया अदा करना चाहता है, और किसी का शुक्रिया अदा करने के लिए वो फिर दूसरों के पनाह में कोई असर चला जाता है, जबकि खुदावंद मुताल ही हर चीज का हकीकी मालिक है। और तमाम तर इल्लतें जो इंसान देख रहा होता है, तमाम तर इल्लत और जाहिरी असबाब सब खुदा की फालियत के ज़िल में है। हमारी नजर सिर्फ इन इल्लतों के इस इल्लतों के सिलसिले के दरमियान होती है, और इस इल्लतों के सिलसिले के इब्तिदा पर हम नजर डालने से रहते हैं और इब्तिदा के सिलसिले पर नहीं देखते, जबकि खुदावंद मुताल इस तमाम तर इल्लतों के सिलसिले का इब्तिदा है, इल्ला है, तमाम तर चीजों के वजूद में लाने वाला, हकीकी वजूद में लाने वाला खुदावंद मुताल ही की जात है। वल अव्वल वल आखिर व जाहिर वल बातिन, लिहाजा तमाम तर चीजों का हकीकी फाइल, तमाम चीजों का हकीकी खुदावंद मुताल है। लेकिन हम बस औकात नहीं देख पाते, देखने पर दूसरों का शुक्रिया अदा करने पर बस औकात हम खुदाई लबादा और नहीं रंग भी इसको देते कि मैं फलां शख्स का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि खुदावंद ने मुताल ही कहा कि मन लम यशकुर अल मखलूक लम यशकुर अल खालिक, वो जो मखलूक का शुक्रिया अदा ना करे उसने खालिक का शुक्रिया अदा किया है। तो हम उस मखलूक का शुक्रिया अदा करने में इतना इफ़राद कर जाते हैं कि हम उसको मुस्तकिल करते हैं, जबकि उसकी फाइलियत भी, उसका काम करना भी, उसकी नेकी करने, उसकी जो है वो खुदा के फाइलियत के तहत और खुदा की ज़ेर में निकल रहा है, हम बड़े कर रहा है। इमाम सादत अलैहि सलाम की रिवायत है कि एक शख्स इमाम सलाम की खिदमत में हाजिर होता है और फिर बयान करते हैं, मतलब बयान करते हैं कि हुवा रजुल यकुल लाउला फलान लहलक तो वलाउला फलान लअसब तो कदा वकदा वलाउला फलान लदा आयाली अला तरा अन्नहु कद जाला लिल शख्स, न होता तो मेरे हरियाती, अगर कोई शख्स इस तरह कह दे तो कद जाला लिल शरीका, उसने खुदावंद मुताल के लिए शरीक कर दे दिया है।
तो इस तरह कहना खुदा के लिए शरीक करार देना। तो फिर रावी पूछता है कि मौला मैं क्या इस तरह नहीं कह सकता, तो क्या मैं अब इस तरह कह सकता हूँ कि लाउ अन तो क्या अगर खुदावंद फुला शख्स के जरिए मुझ पर एहसान न करता तो मैं हलाक हो जाता, फुला शख्स के जरिए एहसान खुदावंद मुताल का न करता मैं हलाक हो जाता, क्या मेरे लिए ये जुमला कहना दुरुस्त है? तो मौला फरमाते लाबा सब हाँ, मसला नहीं, इस जुमले को अदा किया जा सकता है कि अगर कोई शख्स एहसान कर भी रहा है तो वो नहीं कर रहा, खुदावंद मुताल है जो उस शख्स के जरिए मुझ पर एहसान कर रहा, ये एहसान खुदावंद मुताल का एहसान है कि अगर खुदावंद मुताल ने चाहा तो फना शख्स के जरिए मुझ पर एहसान करे, ना चाहा तो दूसरे जरिए दूसरे वसीले से मुझ पर एहसान कर रहा है। हकीकी फाइल हकीकत में नेमत देने वाला तमाम तर नेमतों का अता करने वाला वाहिद फाइल ज़ाते खुदावंदी है। वमा बिकुम मिन नेमतिन फमिन अल्लाह, तमाम तर नेमतों का हकीकी फाइल वाहिद फाइल ज़ाते खुदावंदी है। लिहाजा तौहीदी दकीक ज़राफ़त और दिक्कत यहाँ पर बयान की जा रही है कि अगर हम कहीं पर किसी काम में कामयाबी हमें हासिल होती है या कोई शख्स हम पर नेकियां कर रहा है, हम पर एहसानात कर रहा है, तो हम ना अपनी कामयाबियों में अपने रोल को देखें कि मैंने मेहनत की और कामयाबी हासिल की, और नहीं दूसरों की नेकियों में उनको मुस्तकिल समझे ना, बल्कि ना अपने कामयाबियों में हम मुस्तकिल हैं और ना ही दूसरे लोगों के एहसानात और नेकियों में वो मुस्तकिल है, बल्कि तमाम तर नेमतें हैं जो खुदावंद ने मुताल हमें अता कर रहा है। लिहाजा खुदावंद ने मुताल से दुआ की कि खुदावंद ने मुताल हमेशा हमें अपनी नेमतों में बार फरमा और हमें अपनी नेमत रहने की तौफीक अता फरमा, हमें हमेशा खुदावंद ने मुताल की नेमतें मिलती रहे। आखिर में खुदावंद ने मुताल दुआ कि खुदावंद मुताल हमारे आकबत बखैर फरमाए। और आज एक दोस्त की वालदा का इंतकाल हुआ, इस हवाले से उनके लिए दुआए मगफिरत की दरख्वास्त है कि खुदावंद मुताल इस यौम जुमे वास्ते से जो इमाम से मुताल यौम इस रोज़ के वास्ते से खुदावंद ने दुआ खुदावंद मुताल हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे और खुसूसन इन मरहूमा के गुनाहों को माफ़ फरमा दे और इन्हें जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमाए। खुदावंद मुताल से दुआ है कि तमाम तर हबला खुदावंद मुताल इनसे कदम फरमाए। एक सूरह फातिहा की दरख्वास्त तमाम तर वादा का तमाम तर वादा मिलत जाफरिया खुदाफे हरम के शहीद और हाज कासिम सुलेमानी इनके सूरह फातिहा के लिए और इन मरहूमा के लिए जो इनका इंतकाल हुआ है इनके लिए गुलाए फातिहा आप सबसे इनकी सूरह फातिहा की दरख्वास्त बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम ملك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات رب اللهم بيننا وبينهم الخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.